चारों तरफ कैसे छुपा रखी है और बच्चों के बिल्कुल भी धूप नहीं आने दे रही है। दोस्तों, यहाँ पे गर्मी बहुत तेज है और ऊपर से धूप आ रही है, जिस वजह से बच्चे रह नहीं पा रहे घोंसले में। तो माँ की हेल्प करने के लिए खुद धूप खा रहे हैं, लेकिन अपने बच्चों पर देखो कैसे पंख फैलाकर बिल्कुल ढक रखे हैं बच्चों को, बिल्कुल ठंड कर रखे हैं, मतलब छाँव आ रखी है, बिल्कुल धूप नहीं आ रहे हैं। देखो ऐसा होता है दोस्तों माँ का प्यार, जो कि इंसान भी अपने बच्चों से